आज हमारा सेलिब्रेशन ये कर रहे हैं कि हम स्कूल के बच्चों को लेके रेड पांडा रेंजर्स प्रोग्राम कर रहे हैं जब भी वो बच्चे रेड पांडा के बारे में और भी अच्छी तरह जानेंगे तो दार्जिलिंग पद्मजा नायडू हिमालयन जुलॉजिकल पार्के आंतर्जातिक रेड पांडा दिवस पालित हलो ये दार्जिलिंग चिड़ियाखाना नामे परिचित চিড়িয়াখানা ডিরেক্টর ডক্টর বাসবরাজ হোলাইচি জানান এই চিড়িয়াখানাটি পান্ডা সংরক্ষণ এবং নতুন করে উপস্থাপিত করার কাজ করছে এবং তারা ভালো কাজ করছে সিঙ্গলীলা ন্যাশনাল পার্কে বন্য রেড পাণ্ডাদের সাথে মিলনের পর এই চিড়িয়াখানা থেকে ছেড়ে দেওয়া দুটি রেড পাণ্ডা সম্প্রতি শাবকের জন্ম দিয়েছে তিনি জানান দুটি চিড়িয়াখানা জাত রেড পান্ডা দু হাজার বাইশ সালে ছাব্বিশে ডিসেম্বর সিঙ্গলীলা জাতীয় উদ্যানের জঙ্গলে ছেড়ে দেওয়া হয়েছিল বন্য পান্ডাদের সাথে মিলনের পর দুজনই দুটি করে শাবকের জন্ম দিয়েছে হলিয়াচি বলেন আজ আন্তর্জাতিক রেড পাণ্ডা দিবসটি উদযাপনের অংশ হিসেবে স্কুলের শিক্ষার্থীদের চিড়িয়াখানায় রেড পাণ্ডা সম্পর্কে তথ্য দেওয়া হয়েছে এবং গবেষকদের নিয়ে সন্ধ্যায় স্কুল পরিদর্শন করা হবে তিনি আরও জানান প্রথমে সিঙ্গলীলা ন্যাশনাল পার্ক এবং তারপর নেওড়ায় আরও রেড आप जानते हैं कि दार्जिलिंग जो रेड पांडा कंजर्वेशन ब्रीडिंग और रि इंट्रोडक्शन में बहुत ही अच्छा काम कर रहा है इस बार रेड पांडा के लिए हमारे लिए बहुत ही अच्छा सक्सेस मिला जब हम जो रि रिट्रोड्यूस किए थे थ्री फीमेल्स वो वाइल्ड रेड पांडा के साथ ब्रीड करके पांच ऑफ स्प्रिंग्स हुए हैं ये हमारा री इंट्रोडक्शन प्रोग्राम के लिए बहुत ही बड़ा कामयाबी है आज हमारा सेलिब्रेशन ये कर रहे हैं कि हम स्कूल के बच्चों को लेके रेड पांडा रेंजर्स प्रोग्राम कर रहे हैं जब भी वो बच्चे रेड पांडा के बारे में और भी अच्छी तरह जानेंगे और फिजिकली वो जाके वो देखेंगे कि कैसे हमने वो फीड कर रहा है उसको केयर करते हैं इसके बाद रेड पांडा के बारे में जानकारी करके ये कच्चा, एक अच्छा हमारा एक पार्ट ऑफ एजुकेशन एंड अवेयरनेस प्रोग्राम है आफ्टरनून में हमारा जो रिसर्चर्स एजुकेशन के लोग हैं वो स्कूलों में जाके टॉक देंगे रेड पांडा कंजर्वेशन बिल्डिंग ग्रीन प्रोडक्शन ये सब के बारे में अभी टोटल में कितना रेट पास पच्चीस है तो वैसे कि हमने लास्ट ईयर भी तीन रिलीज किया इस बार भी प्लान है और फ्यूचर में ये तो लॉन्ग टर्म अभी हम जो इनिशियली एक दो साल के लिए सोचे थे अभी हमारे ये लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट है तो पहले हम सिंगल नेशनल पार्क में री इंट्रोड्यूस करेंगे उसके बाद न्यूरा वैली में करेंगे जो सर अभी तो अभी हम वर्कआउट एक कर रहे हैं ये कौन सा सीजन में ये होता है कि दिसंबर जनवरी जो उसका ब्रीडिंग जो होता है उससे पहले हम चाह रहे हैं कि उसको हमारा प्रोग्राम रहता है कि उसका अंदर पहले ही वाइल्ड में रिलीज करें ताकि वो वाइल्ड में अडोप्ट होके ऑफिंग पैदा कर सकते हैं अभी कितना फीमेल और कितना अभी नाइन मेल है बाकी सब फीमेल है तो तो अभी उसका हेल्थ वगैरह बहुत हम तो रेगुलरली मॉनिटरिंग करते रहते हैं तो ऑल आर इन फिट हेल्थी कंडीशन